इस भाई को बहुत खांसी आ रहा है। अभी देखो इस भाई के साथ क्या होगा, देखो। ए भाई, अबे एक पैग ले ले, खांसी चली जाएगी तेरी। अबे भाई एक दारू पैक। हराम है हमारे इस्लाम में। वैसे एक बात देखो क्या बता, बोलेगा। दारू पीने से सच में खांसी चली जाती है? अबे मेरी 2 बीघा जमीन चली गई, तेरी खांसी क्या ओ चीज भाई, है। गजब है यार।